कुछ लोगों की खांसी इतनी शदीद होती है कि वो खांसते खांसते परेशान है, फिर वो दमा की तरफ चले जाते हैं। ये दोनों कैफ़ियतें जो हैं, इसके लिए मैं आज इस कदर आसान आपको इलाज बताऊंगा कि इसकी जो ना 1-2 खुराकों से ही आपकी ये जो खांसी है, ये जड़ से ख़त्म हो जाएगी। अगर दमा की कैफ़ियत हो रही है और आपके अंदर बार बार बलगम बनने की वजह से आपकी तबीयत जो है, सांस फूलती है और आप सो नहीं सकते, सीधे सोते हैं तो भी परेशानी और उल्टे सोते हैं तो भी, साइड में सोते हैं तो भी आपको परेशानी ही होती है। बहरहाल, खांसी खुश्क हो या तर हो या दमे की कैफियत पैदा हो रही है और उसके लिए इससे आसान इलाज ना आपने नहीं देखा होगा। तो इस इलाज को आपने जो है ना 1-2 दिन या 3 दिन इस्तेमाल करना है। मेरे ख़्याल से ये एक बार से ही आपको इतना फ़ायदा दे देगा कि आप ये सोचेंगे कि अब अगली खुराक की ज़रूरत नहीं है। बलगम को बड़ी तेज़ी से निकालेगा और आपके सीने की घुटन और जो इसकी वजह से आपको सांस की तकलीफ़ हो रही थी, या आप कुछ ठंडा गर्म या कोई चीज़ ऐसी खा लेते हैं, अगर कहीं आपको अगर मुश्किल आ जाती है, कहीं खाना ही पड़ता है, उसके बगैर चारा नहीं होता, तो आपकी फ़ौरन तबीयत बिगड़ने लगती है। तो आपके लिए ये बड़ा अजीब तोहफ़ा है जिसकी वजह से आपको आपकी बीमारी में इतना ज़बरदस्त फ़ायदा होगा कि आप इसका अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। इससे पहले भी वीडियोज़ मैंने बनाई हैं, वो वीडियो मैं आपको ऊपर कार्ड में जो है ना उनके लिंक डाल देता हूँ, वहाँ से आप देख सकते हैं, या ऊपर आपको नज़र आ रहे होंगे, और अगर यहाँ नहीं तो आगे चल के वीडियो में नज़र आ जाएंगे। तो ये चीज़ जो है ना खांसी, इसके बारे में आदमी जब बहुत सारी ऐसी दवाइयाँ लेता है जिनके अंदर काफ़ी ऐसी चीज़ें होती हैं जो आपकी सेहत को और आपके फेफड़ों को बहुत ज़्यादा डैमेज करती हैं। इसमें आपने याद रखना है कि कोई ऐसी चीज़ जो नशा आवर हो, यानी जिसके अंदर ऐसी चीज़ मिलाई गई है जो आपकी सेहत को ख़राब करती है, वो आपने बिल्कुल नहीं लेनी है। कि आप ये समझें कि जल्दबाजी में और जल्दी ठीक होने के लिए आदमी बहुत सारी चीज़ें ऐसे इस्तेमाल करता है जो सेहत को बहुत ज़्यादा नुकसान कर जाती हैं। आपने देखा होगा कि काफ़ी लोगों को रात भर खांसी होती है, काफ़ी लोगों को सुबह को खांसी हो जाती है, काफ़ी लोगों को दोपहर को खांसी होती है और बाज़ लोगों को थोड़ी थोड़ी खांसी चलती ही रहती है। ये एक कॉमन सी जो है ना इसकी अक़साम है, या इसकी जो आप कह लें कि एक इनकी जो एक पहचान कह लें कि आदमी आसानी से पहचान सकता है। तो ये खांसियाँ तो होती हैं, चलो इनको हमने देखा भी और काफ़ी बार हमने इसको महसूस किया होगा। अगर हमको ख़ुद को भी खांसी होती है तो हम समझ जाते हैं कौन सी खांसी है। अब इन तमाम चीज़ों के लिए वैसे तो आसाबी उज़लाती और गुद्दी, ये खांसियों का अलग अलग इलाज होता है, लेकिन आज का ये जो मैं आपको इलाज बता रहा हूँ ना, ये इन सब से हटकर है और ये आयुर्वेद का और देसी तिब का ऐसा फार्मूला है कि आप हैरान हो जाएंगे कि दो आसान चीज़ें हैं, दोनों की मैं तस्वीरें भी लगा दूंगा। एक भाई ने कमेंट में कहा भी था कि तस्वीर साथ में अगर जड़ी बूटी की लगा दिया जाए तो बहुत अच्छा होता है, लेकिन मुसीबत ये होती है कि काफ़ी बार वक्त नहीं होता। मैं ये 10-15 मिनट का वक्त निकाल कर जो है ना वीडियो बनाता हूँ, तो फिर जो है ना काफ़ी बार परेशानी हो जाती है कि मैं इसके अंदर दूसरी एडिटिंग कर नहीं पाता। जब कोई दूसरा एडिटर हो तो ठीक है, अभी तो मैं खुद ही कर रहा हूँ। बहरहाल फिर भी कोशिश करता हूँ। तो आज मैं इनकी तस्वीरें दोनों की लगाऊंगा। पान तो आप जानते ही हैं, लेकिन उसके अलावा जो ऊँट कटारा है, ऊँट कटारा, इसके काफ़ी सारे नाम हैं और इसकी जड़ आपने लेनी है। इसकी जड़ जो है ना, उसका जो छिलका आता है वो ले लें और उसको जो है आपने पान के अंदर 4 रत्ती से 3 रत्ती के बराबर, यानी आधा ग्राम ले लें या आधे ग्राम से थोड़ा कम ले लें। तो 500 mg से कम ले लें, या 500 mg ले लें, या आप 350 mg ले लें। पान के अंदर डाल के इसको चबाकर अच्छी तरह से आप इसको खा जाएं। पहली खुराक से ही आपके बलगम आना शुरू हो जाएंगे। सीने में अगरचे कुछ तकलीफ़ हो, थोड़ी बहुत दिमाग में तकलीफ़ हो, तो उसको आपने बर्दाश्त करना है, क्योंकि ये आपके बलगम को खींचकर और अच्छे तरीके से निकालेगा। दोबारा आपको ये खांसी नहीं होगी और इस परेशानी से आप मुस्तकिल तौर पर जो है ना बच जाएंगे। और आपको अगर दमा है तो दमे से भी आप जो है ना महफूज हो जाएंगे और आपका बलगम जो है फेफड़ों से बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, शुक्रान।